हिंदू पंचांग को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना। आज का हिंदू पंचांग दिनांक 16 जनवरी 2021, दिन शनिवार, विक्रम संवत 2070, शक संवत 1942, आयन उत्तरायण, ऋतु शिशिर, मास पौष, पक्ष शुक्ल, तिथि तृतीया, सुबह 7:45 तक, तत्पश्चात चतुर्थी, नक्षत्र शतभिषा, 17 जनवरी प्रातः 6:10 तक, तत्पश्चात पूर्व भाद्रपद, योग व्यतिपात रात्रि 7:12 तक, तत्पश्चात वरियन, राहु काल सुबह 10:04 से सुबह 11:26 तक, सूर्योदय 7:19, सूर्यास्त 18:17, दिशाशूल पूर्व दिशा में। व्रत पर विवरण। विनायक चतुर्थी विशेष, तृतीया को परवल खाना शत्रुओं की वृद्धि करने वाला है। ब्रह्मपुराण ब्रह्मखंड पद्म पुराण के 118वें अध्याय में शनि देव कहते हैं, मेरे दिन अर्थात शनिवार को जो मनुष्य नियमित रूप से पीपल के वृक्ष का स्पर्श करेंगे उनके सब कार्य सिद्ध होंगे तथा मुझसे उनको कोई पीड़ा नहीं होगी। जो शनिवार को प्रातः काल उठकर पीपल के वृक्ष का स्पर्श करेंगे उन्हें ग्रहजन्य पीड़ा नहीं होगी। ब्रह्म पुराण। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष का दोनों हाथों से स्पर्श करते हुए ओम नमः शिवाय का 108 बार जप करने से दुख, कठिनाई एवं ग्रह दोषों का प्रभाव शांत हो जाता है। ब्रह्म पुराण। हर शनिवार को पीपल की जड़ में जल चढ़ाने और दीपक जलाने से अनेक प्रकार के कष्टों का निवारण होता है। पद्म पुराण। हिंदू पंचांग। खांसी में अब ठंडी के दिन है, सर्दी की शिकायत होगी, खांसी व कफ की शिकायत होगी। दाएं नथुने से श्वास लिया और रोका, 1 से 1.25 मिनट श्वास रोका और मन में जप करो, नासे रोग हरे सर्व पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। फिर बाएं नथुने से श्वास निकाल दो। जिसको सर्दी है तो 4 से 5 बार करें, ज्यादा नहीं। लेकिन सूखी खांसी हो तो वे लोग ये प्राणायाम ना करें। सूखी खांसी में घी के मालपुए बनाकर दूध में डुबो दो, 2 घंटे तक डूब जाएं, फिर वो मालपुए खा लो, सूखी खांसी में आराम होगा। सुरेशानंद जी। हिंदू पंचांग। हृदय रोग की सरल व अद्भुत चिकित्सा। 1 कटोरी लौकी के रस में पुदीने व तुलसी के 7-8 पत्तों का रस, 2-4 काली मिर्च का चूर्ण व 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाकर पिएं। इससे हृदय को बल मिलता है और पेट की गड़बड़ियां भी दूर हो जाती हैं। नींबू का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस व सेव फल का सिरका समभाग मिलाकर धीमी आंच पर उबालें। 1/4 शेष रहने पर नीचे उतारकर ठंडा कर लें। 3 गुना शहद मिलाकर कांच की शीशी में भर कर रखें। प्रतिदिन सुबह खाली पेट 2 चम्मच लें, इससे ब्लॉकेज खुलने में मदद मिलेगी। अगर सेव फल का सिरका न मिले तो पान का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस, शहद प्रत्येक 1-1 चम्मच मिलाकर लें। रक्त वाहिनियां साफ हो जाती हैं। लहसुन गर्म पड़ता हो तो रात को खट्टी छाछ में भिगोकर रखें। व्रत का आटा, मक्खन, अरंडी का तेल व शुद्ध गूगल समभाग मिला के रगड़ कर मिश्रण बना लें। सुबह स्नान के बाद हृदय स्थान पर इसका लेप करें। 2 घंटे बाद गर्म पानी से धो दें। इससे रक्त वाहिनियों में रक्त का संचारण सुचारू रूप से होने लगता है। 1 ग्राम दालचीनी चूर्ण 1 कटोरी दूध में उबालकर पिएं। दालचीनी गर्म पड़ती हो तो 1 ग्राम यष्ट मधु चूर्ण मिला दें। इससे कोलेस्ट्रॉल के अतिरिक्त मात्रा घट जाती है। भोजन में लहसुन, किशमिश, पुदीना व हरा धनिया की चटनी लें। आंवले का चूर्ण, रस, चटनी, मुरब्बा आदि किसी भी रूप में नियमित सेवन करें। औषधि कल्पों में स्वर्ण मालती, जवाहर मोहरा, पिष्टी, सावर श्रृंग, भस्म, अर्जुन छाल का चूर्ण, 10 मूल क्लॉथ आदि हृदय रोगों का निर्मूलन करने में सक्षम है। ऋषि प्रसाद। हिंदू पंचांग। हिंदू पंचांग संपादक अंजनी नीलेश ठक्कर। हिंदू पंचांग प्रकाशित स्थल सूरत शहर गुजरात। हिंदू पंचांग।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए